एक गली में एक कुत्ता था जिसे लोग पागल कहते थे। बीमार और डरा हुआ उसे पकड़कर एनिमल हॉस्पिटल लाया गया। डॉक्टरों ने उसे भर्ती किया और इलाज शुरू किया। कई दिनों तक दवा, देखभाल और थोड़ा सा प्यार मिला। धीरे धीरे वो शांत होने लगा। एक दिन उसकी आंखों में डर नहीं, भरोसा था। कुछ हफ्तों बाद वो ठीक हो गया। ये कहानी सिखाती है, हर पागल समझे जाने वाली जान को भी बचाया जा सकता है। अगर आपको इस कुत्ते की कहानी ने दिल छू लिया हो, तो प्लीज़ इस मासूम के लिए सब्सक्राइब करें। आपका एक सब्सक्राइब किसी एक जिंदगी को बचाने की ताकत बन सकता है।